ये अपना गाड़ी रहा BS6 है, टाटा का V30। इसका प्रॉब्लम समझते हैं। इनमें से ऑन किया और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। ये क्लच इसका, ये क्लच रहा प्रेस किया और यहाँ पे इग्निशन है, इसको दिए, ये कुछ नहीं बोल रहा। और दूसरा चीज़ नोटिस करेंगे, इसका चेक इंजन लाइट और OBD लाइट ये कितना ब्लिंक कर रहा। इसको अस्थिर खड़ा होना चाहिए, बहुत ब्लिंक कर रहा। तो हम इसको अभी पहले डायग्नोस कर रहे हैं, देखते हैं अपना ये डायग्नोस हो रहा है कि नहीं। तो ये अपना लैपटॉप कनेक्ट किया हुआ है, इसको डायग्नोस किया तो इसमें बहुत सारा DTC आ रहा। इसको हम पहले क्लियर करके देखते हैं कितना क्लियर हो रहा है कि नहीं। ये सारा क्लियर हुआ, लेकिन ये चेक लाइट जो है अभी भी ब्लिंक कर ही रहा। और वापस से इसको हम रीड किया, ये अपना कोई कोड नहीं रहा। तो इसका हम पहले वायरिंग चेक करते हैं, हमको लग रहा है वायरिंग गड़बड़ी है। तो हम, ये रहा इसका स्टार्टर रिले, इसको हम यहाँ से निकाल ले, एक जंप तार लेते हैं, जंप तार लिए और ये इसका मैन है। और ये इसमें करने से पहले एक बार चेक कर ले अपना गाड़ी न्यूट्रल, लेकिन है अपना गाड़ी न्यूट्रल है, इग्निशन ऑन है, बेबी ब्लिंक कर रहा। और इसको हम यहाँ पे टच किए, ये देखिए कट कर रहा, कट कर रहा। तो पहले तो हम ये चेक करेंगे कि इसमें लाइन कितना आ रहा। तो पहले हम इसका बैटरी का वोल्टेज चेक करें और सेल के पास से डायरेक्ट मारेंगे। उसके बाद हम पूरा बीमारी पहले चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम आप लोग से वीडियो शेयर कर रहे हैं। ये है इसका बैटरी का वोल्टेज और इसका लोड देने पर कितना वोल्टेज आ रहा, ये देखिए 0 और जब लोड नहीं दिए 12, यही इसका मिसिंग है। ये देखिए इसका अगर कोई स्पॉट मिस्त्री अगर देखे तो शायद समझ जाए। यहाँ पे इसका ECM का रिले कुछ सिप कर रहा और यहाँ वोल्टेज अप डाउन हो रहा। इस चाबी अपना ऑफ है। तेरा मौगी के लिए भागो। तो फाइनली हम इसका पकड़े हैं बीमारी। इसका जो ये लाइन है, ये देखिए यही मिसिंग है, ठीक है। ये हम दूसरा डाल देंगे तो ये अपना बीमारी जो है सेटअप हो जाएगा, ठीक है। दिखा रहे हैं, इसको हम टाइट कर दिया। ए चाबी ऑन करो तो। जाओ मिस्त्री के पास, समझो लाइट अभी भी ब्लिंक कर रहा है, लेकिन यहाँ से देखे गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, तो हम इसको पूरा चेक कर रहे हैं, उसके बाद हम देख रहे हैं। बंद कर दे। हाँ, चाबी बंद कर दो।